Let's start our journey with joy and grace. सभी गेस्ट और संतों को मैं निवेदन करता हूँ कि स्टेज पर आकर दीप प्रागट्य के इस अवसर पे दीप प्रागट्य करेंगे। सभी गेस्ट को विनंती करता हूँ और श्री वल्लभ स्वामी सत्य संकल्प स्वामी आप भी आइए, दीप प्रागट्य में जुड़ते हैं। अग्निरेव साक्षी, वेदों में कहा गया है कि अग्नि हमारा देवता, हमारा साक्षी है और दीप प्रागट्य से शुरुआत करना ये हमारी परंपरा रही है। ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवागुंसस्तनोभिः, व्यशेम देवहितं यदायुः। ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृधश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। I am fearless, I am strong, I stand for what I believe, with courage in my heart, I will achieve. I am bold, I am brave, my spirit will not be enslaved, hand in hand with courage and conviction, we will rise, we will shine, we will rise, we will shine, with the same note and same spirit, our keys are going to perform on a song called Beckhoff. Now, it is time for another performance, Beckhoff, and it is a motivational song that we are sure will get you inspired and energized. That's right, partner. Beckhoff is all about breaking free from our limitation and pursuing our dreams fearlessly. So without wasting much time, let's have a warm welcome to them with a huge round of applause.
वंडरफुल, कितना सुंदर और अद्भुत गीत है इन नन्हे राजाओं का। उनके स्वरों में बेखौफियत दिख रही है। इतने लोगों के सामने आकर परफॉर्म करना, यही तो है बेखौफ। डर शब्द जाने उनकी डिक्शनरी में है ही नहीं। कुछ ऐसा ही हमारा SLC प्रोग्राम भी रहा था, जिनमें छोटे छोटे बच्चों ने ऑडियो वीडियो प्रेजेंटेशन के साथ परफॉर्म किया था। एंड ऑल एफर्ट्स गिवन बाय अवर लिटिल चैंप, एप्रिसिएबल। Wow, what a wonderful performance that is. Aditya, I am too back off now. I will try to break my limits and aim for the sky and do something great. Absolutely, that was amazing, inspiring after listening to that song. But before you talk about becoming something or someone, always remember that whatever we are, wherever we are, it is due to our Lord Sri Swaminarayan. Yes, Aditya, that is undeniable fact. For that very reason, and very note, our juniors are going to perform a devotional song, a gift to you. So, please welcome them with the thunders of clap. Everything I am, I give to you. My heart, my soul, and my spirit true. In your loving arms, I find my peace. My worries and fear, they are all released. For you are the one who brings me and guides me through darkest nights. With the same note and same spirit, our kids are going to perform a wonderful song. Please have a huge round of applause for them. Dear parents, I want you to bring one small thing to your notice. These kids are from pre-primary to second standard. They're really small ones. Just imagine making them stand in a line, coordinating, and making them not to shout in mic. That's really a tough thing to do. And they did it beautifully. Of course,
You can see they are very young one, and these were the youngest one from old. They were from the nursery guys. So what they did was an incredible thing, which is not a usual thing. Yes. What a mesmerizing song. This song beautifully expressed the gratitude for the blessings we had been given in our life. Aditya, talking about blessed and lucky, we have one special song lined up for our audience. They will feel lucky to be here. Do you know what is our next performance? Yes, Aditya, and I am excited to announce our next performance. It's Indian Classical Alankar. Our young friends are going to explore three different types of notes and rhythms, and also we are going to hear three different types of alankars. Wow, I can't wait any longer. Without a further wait, please give it up for our juniors who are going to perform. प्यारे वाले मित्र, आप सबको अनुरोध है कि ये हमारे सबसे छोटे बच्चे, सीनियर केजी और जूनियर केजी के बच्चे हैं। जब जब हमें उनको प्रोत्साहित करने का मौका मिले, तब तब हम उनको ताली नाच से उनको प्रोत्साहित करते रहेंगे। अलंकार संगीत में, अलंकार एक आत्मा है। जैसे शरीर आत्मा से जुड़ा है, वैसे ही संगीत की मधुरता अलंकार से जुड़ी है। एज पर अवर न्यू एजुकेशन पॉलिसी, स्पोर्ट्स, म्यूजिक, योगा इत्यादि सभी बालक के सर्वांगी विकास हेतु पढ़ाने जरूरी है। यह पॉलिसी तो कुछ साल में ही आई है, लेकिन गुरुकुल में यह परंपरा कई सालों से चल रही है। हमारी SGIS स्कूल फर्स्ट स्टैंडर्ड से लेकर सभी कक्षाओं तक म्यूजिक के लेक्चर में म्यूजिक पढ़ाते हैं। तो चलिए उसका एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं, अलंकार। जय स्वामी नारायण। सारे वंडरफुल रिदमिक। स्वरों की सुरावलियों को समझना इतना आसान नहीं होता, और उन स्वरों को समझकर तालबद्ध बैठाना यह तो उससे भी मुश्किल है। बट अगेन ऑल क्रेडिट गोज टू अवर लिटिल चैंप एंड अवर ऑल्सो म्यूजिक स्टाफ। इनक्रेडिबल, व्हाट अ इनक्रेडिबल परफॉर्मेंस दैट इज। वी आर सो लकी टू हैव दैट टैलेंटेड म्यूजिशियंस sharing their skills with us. After enriching our ears, let's enrich our soul with a soulful performance of Lord Sri Swaminarayan. Yes, Aditya. Let's hear a beautiful kirtan prepared by our senior KG students. So parents, sit back, relax and get ready to mesmerize.
So please have a warm welcome to them with huge round of applause. Perry Nepur. This devotional song composed by Manju Kesanand Swami. भगवान श्री स्वामीनारायण का बाल स्वरूप यानी घनश्याम महाराज. इन कीर्तन में मंजू केसानंद स्वामी ने घनश्याम प्रभु के श्रृंगार का वर्णन किया है. नन्हे घनश्याम जब आभूषण पहनकर चलते हैं तब घनश्याम प्रभु कैसे सुंदर दिखते हैं, तो आइए सुनते हैं इन नन्हे नन्हे बाल स्वरूप से बाल स्वरूप घनश्याम का श्रृंगार दर्शन. पेरी नेपुर. जय स्वामीनारायण. क्लासिकल मेलोडियस. बच्चे शायद 10-12 दिन से प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन थक तो बच्चों में नहीं, शायद आप लोगों में दिख रहा है. ये जूनियर केजी सीनियर केजी के बच्चे हैं, शायद पूरा एक सेंटेंस भी गुजराती में या हिंदी में उनको बोलने को बोलिए तो वो शायद थोड़ा ना बोल पाए, लेकिन मंजू केसानंद स्वामी का वह आलंकारिक जो संगीत
वो उनको तालबद्ध बैठा के आज गा रहे हैं, तो आपकी ताली की गूंज उनके कान तक तो पहुंचनी ही चाहिए। काने कुंडल केड़े कंदोरो बेऊ हाथे कनक कड़ा, कितने सुंदर शब्द है। इस कीर्तन में हमें साक्षात घनश्याम प्रभु की मूर्ति का रसपान हुआ। मुझे तो लगता है कि इतने सारे आभूषण से घनश्याम प्रभु की नहीं अपितु उनके कोमल अंगों से आभूषण की शोभा बढ़ रही है। अद्भुत अद्वितीय। Wow, that was a wonderful performance. It is a treat to senses. Kirtan has a power to bring people together and create a sense of unity. Dear parents, get ready to we have one final musical performance for you tonight that we are really excited about it. Yes, it is an encouraging song which tells us to live a life of simplicity and detachment and also to find the joy in present. So, a warm welcome to our great second performers for Math Karmaya. इस गीत के शब्दों को थोड़ा स्पष्ट करूँ तो माया यानी धन और काया यानी शरीर। माया और काया के अभिमान और अहंकार से मुक्त जीवन जीवन जीने की बात इस गीत में हो रही है। तो आइए सुनते हैं मत कर माया को अहंकार। Yeah.
इनक्रेडिबल मार्वलस। अहंकार और अभिमान से रहित होकर मनुष्य विनम्र होता है। विनम्रता न केवल हमारे व्यक्तित्व में निखार लाती है अपितु हमारी सफलता का कारण भी बनती है। निर्मानी होना, निरहंकारी होना आसान नहीं होता है, परंतु जिन्होंने अपने जीवन में मान और अहंकार को पराजित किया है, वैसे हमारे सद्गुरु संतगण हमारे साथ विराजमान है, तो उनका स्वागत और अभिवादन करने के लिए मैं सबसे पहले श्री महंत स्वामी का स्वागत और अभिवादन करने के लिए श्रीकांत सर को निवेदन करता हूँ, पुष्पमाला अर्पण करके श्री महंत स्वामी का अभिवादन करें। अन्य साधुगण श्रुति स्वामी, जनमंगल स्वामी, सर्वमंगल स्वामी, निर्गुण स्वामी, संत स्वामी, श्री कृष्ण स्वामी, तीर्थमंगल स्वामी, इन सभी संतों का पूजन करने के लिए मैं प्रभु सर, राकेश सर, सभी से, जयदीप सर, मेहुल सर, इन सभी से निवेदन करता हूँ कि आकर स्वामी जी का स्वागत एवं अभिवादन करें। आप सभी वाली मित्रों को बताते हुए आनंद हो रहा है कि सामान्य रूप से तो हम स्वागत, संतों का स्वागत स्टेज पे या तो फिर फुलहार से करते हैं, लेकिन आज हमारे हॉस्टल के बच्चों ने इन संतों का स्वागत और अभिवादन करने के लिए 75,000 जितने भगवान श्री स्वामीनारायण के मंत्र लेखन करके इन संतों का अभिवादन किया है। वैसे ही कल के दिन भी दूसरे 75,000 नाम लेखन करके संतों का अभिवादन होगा, तो हमारे स्टाफ और सभी गुरुकुल के सभी की ओर से मैं संतों से निवेदन करता हूँ कि कल भी आप हमारे यह जो प्रसंग है उसकी शोभा बढ़ाइएगा। वाओ, दैट वाज अ ट्रूली रिमार्केबल परफॉर्मेंस। द मैसेज कन्वे ब्यूटीफुली थ्रू म्यूजिक एंड सोलफुल वॉइस ऑफ आवर यंग गुरुक्लाइट्स। आदित्य, व्हाट डू यू थिंक अबाउट आवर इनक्रेडिबल परफॉर्मेंसेस एंड The students displayed their talents and creativity today. I was blown away by the level of skill and passion. What do you think about our performances? What a wonderful start of our annual function with a beautiful song, Swagatam. It truly set the tone for the rest of the event. Yes, and Bake Off was another powerful and moving performance. The message it is in that song was so important. And how about Gift to You? It was such a heartwarming and emotional performance. And then we had Alankar. That song was simply stunning. The kids really showcased the talent and passion for music. And Perinepur was another beautiful song with such a sweet and gentle melody. It was joy to see our little ones performing with such a enthusiasm and energy. Last but not the least, Madhukar Maya was simply stunning. The kids really brought the house down on that one. You know, I have always thought that the ending of in singing session is just like the full stop at the end of any sentence. It's not only the end, but it's the start of something new. That's a really interesting way of looking at it. I can see what you mean. So it is like end of singing session, which marks start of dancing session. Exactly, and it's with same with dance performances. End of a performance is just a start of a new one. It keeps the energy flowing and audience engaged. Dear parents, let's kick off the dancing session by presenting you a dance by our talented students of grade 2 who are going to perform a Ganesh Vandana.
which is a devotional prayer dedicated to Lord Ganesha, the god of wisdom, prosperity and good fortune. Lord Ganesha is worshipped at the beginning of every auspicious ceremony, as he is believed to remove all the obstacles and bestow success and happiness among us. So let's cheer our little legends and call them on the stage with huge round of applause. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकाल Impressive. Please clapping. Keep clapping. Awesome.
उत्सव बिना गणेश जी के लगे हमें अधूरा। उत्सव बिना गणेश जी के लगे हमें अधूरा। प्रथम वंदना बिन उनके ना होता काम पूरा। वैसे तो गणेश जी का भौतिक स्वरूप हमें बहुत कुछ सिखाता है, परंतु गणेश जी के दो सबसे जरूरी ऐसे गुण जो स्टूडेंट लाइफ में होने ही चाहिए। सबसे पहला है माता पिता है सबसे जरूरी। भगवान गणेश ने भी अपने माता पिता को पूरी दुनिया समझकर उनकी प्रदक्षिणा की थी, उनकी परिक्रमा की थी। तो यह हमें सिखाता है कि हम कितने भी बड़े हो जाए, कितने भी महान हो जाए, लेकिन हमारे माता पिता ही हमारी पूरी दुनिया है। और दूसरा है कि कभी कार्य को अधूरा न छोड़े। जब गणपति जी व्यास जी के साथ पुराणों की रचना में अपना लिखने का काम कर रहे थे, तब जब तक सभी पुराणों का लिखने का काम खत्म नहीं हुआ, तब तक वह महान कार्य, वह दुष्कर कार्य उन्होंने अधूरा छोड़ा नहीं था। अद्भुत, अद्वितीय। Wow, what a magnificent performance that is by our talented grade 2 students. On the auspicious occasion of our annual function, the presentation was Ganesh Vandana was simply, oh, inspiring. They truly captured all the essence of spirituality and devotion through their dance. Their coordination was flawless. Their costumes and makeups were on point. It's heartwarming to see our young Gurukulites imbibe the values and tradition of our rich culture. I would like to congratulate the entire team of students, teachers and parents who have put in a lot of effort to make this performance a success. You all have given a moment to cherish and to remember for years to come. My dear friend Aditya and my audience, get ready to witness the innocence flower dance. The students are ready to present you a flower dance. Our little stars are going to perform a vibrant and colorful flowers. So let's give a big round of applause for them. See a sunflower, bright yellow sunflower. It is called a happy flower. Let us see a sunflower. Let us see the lovely rose, red, pink, white, yellow rose. Soft are the petals of the rose. Let us smell the lovely rose. The daffodils, white and yellow daffodils, trumpet-shaped daffodils, happy, cheerful daffodils. Let us see the tulips bloom, red, yellow, brown and white, bell-shaped like a bulb. See the tulip shining bright. Let us see some daisies bright, yellow disc and the petals white. Bees on the daisies are a sight. Let us see some daisies bright. Smell the jasmine flower, white and fragrant jasmine flower, delicate dainty jasmine flower. Let us smell the jasmine flower. Let us see the bright lotus, white, yellow, pink lotus.
floating leaves of the fragrant lotus. Let us see the bright lotus. See some beautiful lilies, white, pink, red, orange, yellow lilies, three petals in the lilies. Let us see some beautiful lilies. Let us see some marigold, yellow, orange, marigold, cherry blooms of the marigold. Let us see some marigold. अमेजिंग, आपको बताते हुए आनंद हो रहा है कि यह गुरुकुल रूपी जो बाग है हमारा, वहाँ बाग के सबसे नन्हे फूल है हमारे, केवल 3 और 4 ही साल के हैं और यहाँ आके इन्होंने परफॉर्म किया। इनके लिए तालियां तो बजती ही रहनी चाहिए। थैंक यू पेरेंट्स। खुशी के फूल उन्हीं के दिलों में खिलते हैं, खुशी के फूल उन्हीं के दिलों में खिलते हैं जो अपनों से अपनों की तरह मिलते हैं। और आज ये नन्हे फूल आप सभी को देखकर कितने खिल उठे हैं। जैसे फूल बाग बगीचे की शोभा बढ़ाते हैं, वैसे ही आज इन नन्हे फूलों ने हमारे गुरुकुल की शोभा बढ़ा दी है। फूल तो सिर्फ बाग की शोभा ही बढ़ाते हैं, लेकिन ये गुरुकुल के फूल जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ वहाँ अपने संस्कार, अपनी प्रतिभा एवं अपने व्यक्तित्व से हर जगह की शोभा बढ़ाने में उत्सुक ही रहेंगे। अभिनंदन। Let's give a big round of applause for our little ones who just performed a flower dance. The little ones look absolutely adorable in their flower themed costumes. The innocent smile made the performance even more charming. And it was heartwarming to see how they all enjoyed dancing and expressed themselves through art of dance. Aditya, do you know we have one important performance lined up for our audience? Our friends will be performing a dance on a theme of noise pollution. As we all know, noise pollution is a serious issue that we need to address. We hope this performance will bring awareness about the harmful effect of noise pollution and encourage everyone to take action about reducing it. So, without any further wait, let's give a big round of applause for our friends. The sound of honking cars and roaring engines, the constant noise like never-ending battles. The city is alive with sound of chaos. It's important to remember, noise is a pollution too, and taking steps to reduce this is the right thing to do. The kids are going to give you a message that noise pollution is also harmful to us. So let's hear from our young Gurukulites. इस सॉन्ग में एक बच्चा है जो इस डांस में नॉइस पोल्यूशन का एक कैरेक्टर है, यानी कि किंग ऑफ नॉइस पोल्यूशन। लेकिन अब हम आपको उस ध्वनि प्रदूषण की खबर दिखाएंगे जिससे भारत के ज्यादातर लोग परेशान हैं, यानी असली शोर। ये मेरी डगर,
सर पे ये आकाश मेरा है घर। हमें ही गलत हमें ही सही, मैं ही फैसला हूँ मैं ही खाता बही। ऐसा है कौन यहाँ मुझसे जो जीत सके है, कोई छोट तो वो मैं हूँ, मुझसे बड़ा कोई है इस जहाँ में, अगर वो कोई भी कल का मैं हूँ। मुझो पे धार रहे हाथ में कुल्हाड़ रहे, युद्ध की पुकार रहे करता ना समझौता। ध्वनि प्रदूषण की वजह से भारत में हर साल हजारों लोग अपनी सुनने की क्षमता को या तो खो देते हैं या वो बहुत कम हो जाती है। ज्यादा शोर की वजह से लोगों को रात में नींद नहीं आती और इससे उन्हें तनाव होता है और बेचैनी भी होती है। अगर आपके आसपास कोई शादी ब्याह में किसी पार्टी में बजा रहा है तो आप अपने लोकल प्रशासन को और लोकल पुलिस को इसकी शिकायत कर सकते हैं और इसे बंद करा सकते हैं। Hey, कौन है तू, कौन है तू? इस बोला दिशा में हूं, तप के तलवार बन जाऊं। Hey, कौन है तू, कौन है तू? मिट्टी मिट्टी भी मैं हूं, मुझे धोता तो ठीक बन जाऊं। चट्टान सा मैं हूँ, मुझे तोड़ा तो टूटे हुए पत्थर से भगवान बन जाऊं। ए बिड्डा ये मेरा अड्डा, ए बिड्डा ये मेरा अड्डा, ए बिड्डा ये मेरा अड्डा, और शांति से अपना जीवन बिताना आपका अधिकार है और ये अधिकार आपको इस देश के संविधान ने दिया है। और रात को भी अपने घर में शांति से सोने का पूरा अधिकार आपके पास है। अब आपको जो करना है वो ये कि इस अधिकार का प्रयोग करना शुरू कीजिए। We would like to welcome two esteemed guests among us, Mr. Parag Tanna and Parash Barbhaiya sir. We would request them to go and collect memento from Swamiji. Regarding this performance, I would like to share a fact with you. Any noise which is above 85 decibel is causing a huge harm to human ears. It may cause impairment. Noise not only disturbs our livelihood in health but also has a psychological effect. It stresses a person out. So a note to our audience, take your stand and take a stand against noise pollution too. It's wonderful to see our young ones taking up such an important and relevant topics like noise pollution. It was not only entertaining but educational, spreading the awareness of the harmful effects of noise pollution and preservation of our environment. It is now time for a thought-provoking performance
by our talented little dancers. They are all set to present a message. Tree dance that depicts destruction of trees and the impact it has on our environment. Through their performance, our young Gurukulites aim to raise awareness about the importance of preserving our environment and protecting our planet. So, please put your hands together for our friends who are going to perform a beautiful and inspiring performance. According to one theory, parents, the trees have a shriek, they cry, they have pain when you cut them. The same idea is being represented by our young Gurukulites. When you cut a tree, see the kids are of third grade, small ones, and see how they are going to present a pain of a tree very beautifully. When a tree is cut, it gives an ultrasonic sound, which can be heard by certain decibels. Now kill a tree or cut a tree, it is also a painful thing that has been displayed by our kids. Please put a big round of applause for our grade 3 Gurukulites. मुझसे है सांसों की तुझ में रवानी, मैं ना रहा तो रहेगा न पानी. मुझसे है सांसों की तुझ में रवानी, मैं ना रहा तो रहेगा न पानी. फल फूल छाया तू तो समझ ही न पाया. था मैं हरा फिर भी काटा गया. तुझको नजर भी न आया. मैंने दिया तुमको फल छाया तू तो समझ ही न पाया. था मैं हरा फिर भी काटा गया. तुझको नजर भी न आया. निर्मोहिया है तू बेशरम है. होता न शर्मिंदा है मैं. मुझको बचा ले री दुनिया जहां. चाहूं मैं सबका भला. हर हाथ से एक पौधा नया. लग जाए फिर और क्या. मुझको बचा लेरी दुनिया जहां. चाहूं मैं सबका भला.
से एक पौधा नया लग जाए फिर और क्या। थोड़ी सी मिट्टी थोड़ा सा पानी तेरा इसमें क्या लगता है। ना काटो मुझे दुखता है, वंडरफुल। डियर पेरेंट्स, सिर्फ 3 साल के बच्चे हैं और वो हमें मैसेज दे रहे हैं कि मत काटो मुझे दुखता है, तो ऐसे मैसेज पे तालियां तो बनती है। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं स्वामी, आज एक नृसिंह जयंती थी, स्वामी सब जो है वो लेट इसलिए आए क्योंकि उनका आज नृसिंह जयंती के पारणा थे। तो ऐसे दिव्य संत हमारे बीच है, तो उसमें से मैं श्रुति स्वामी को अनुरोध करता हूँ, उनके चरण कमल में अनुरोध करता हूँ कि आप आइए और हमें उपदेशात्मक अनुबोधन कीजिए। पूज्य श्रुति स्वामी जी। इष्टदेव भगवान श्री स्वामीनारायण, पूज्यपाद महंत स्वामी, सर्वे प्रातःस्मरणीय संतो, सर्वे महानुभावों वाला वाली मित्रों ने विद्यार्थियों, जय स्वामीनारायण। श्री स्वामीनारायण गुरुकुल इंटरनेशनल स्कूल, आज इनका वार्षिकोत्सव मना रही है। मेरे प्यारे सभी अभिभावक और वालीश्री, आज ये कहते हुए हमें आनंद हो रहा है, आप में से कई सारे ऐसे पेरेंट्स होंगे कि जिन्होंने फर्स्ट ईयर एडमिशन लिया होगा, और कई सारे ऐसे होंगे कि जिन्होंने 2-3 साल पहले लिया होगा और 2-3 साल से उनके बच्चे यहाँ पर पढ़ते होंगे। यस और नो, हाउ मेनी ऑफ यू आर, दिस इज़ योर फर्स्ट ईयर, पहला साल है, ऐसे कितने पेरेंट्स हैं? बहुत अच्छी बात है। दूसरा साल है जिनका गुरुकुल में, उसने उसमें से कितने पेरेंट्स हैं? ओके। तीसरा साल है, वेरी गुड, क्योंकि ये यहाँ पर सभी जो भी हो सीनियर और जूनियर केजी के बच्चे हैं, फर्स्ट और सेकंड स्टैंडर्ड के हैं। गुरुकुल में आने के बाद में डू यू फाइंड एनी चेंज इन योर चाइल्ड, यस और नो? कितने लोग हैं कि जिसके बच्चों में चेंज है? वेरी गुड, तालियों से बधाई देते हैं। ऑलमोस्ट ऑल। श्री स्वामीनारायण गुरुकुल इंटरनेशनल स्कूल वो सिर्फ एक स्कूल नहीं है, परंतु स्कूल के साथ में वो एक अच्छा नागरिक तैयार करने के लिए और एक अच्छा देशभक्त तैयार करने के लिए, भगवान का भक्त तैयार करने के लिए, और इन सबसे ज्यादा आदर्श समाज का सभ्य बने और आपका वो सेवक बने, इसके लिए स्कूल है यहाँ पर। श्री स्वामीनारायण गुरुकुल ये वैल्यू पर काम कर रही है, जो वैल्यू आपने छोटे छोटे बच्चों ने मैसेज दे करके भी यहाँ पर बताई है, इनके साथ में मातृदेवो भव पितृदेवो भव की भावनाओं को भी साकारित कर रही है। जब हमारे शिक्षक मित्र ये छोटे छोटे बच्चे को जब ट्रेन करते हैं, और ये जितनी भी मानवता की मूल्य है वो सभी उसके अंदर सिंचित करते हैं, तभी छोटे छोटे बच्चों में भी ये एक्टिविटी के जरिए से ऐसी भावनाएं प्रकट होती है और उसके अंदर ये चेंज दिखने मिलता है। आज हम सब देख रहे हैं कि जब भी हम छोटे थे और हम जब भी पढ़ाई करते थे, तभी एक पढ़ाई का माहौल अलग था और आज अलग है। आने वाले समय का और अलग रहेगा और उसकी रिक्वायरमेंट्स भी अलग रहेगी। हम जब भी छोटे छोटे थे तभी पढ़ाई का माहौल इतना कम था कि हमारे पेरेंट्स भेज देते थे कि चलो जाओ आप स्कूल पर, हम स्कूल पर जाके आ जाते थे, और फिर भी आज हम सुखी है कि नहीं? यस और नो? यस। आने वाले समय में माहौल इनसे भी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव रहेगा। हम जब भी पढ़ाई करते थे तभी हमारे साथ में 1.5 लाख 2 लाख बच्चे ही पढ़ाई करते थे, जो भी 10th बोर्ड में होंगे या 12th बोर्ड में होंगे, परंतु आज
वो संख्या और ज़्यादा है, 5-7 लाख तक पहुँची है या 10-12 लाख तक पहुँची होगी, राइट? कॉम्पिटिशन्स बढ़ रही है और उसके साथ में एजुकेशन्स भी बढ़ रहा है, और वो बढ़ते हैं इसके लिए ही पेरेंट्स की जिम्मेदारी भी बढ़ती है। बिफोर फ्यू डेज, जस्ट पे योर अटेंशन हियर ऑल माई डियर पेरेंट्स, थोड़ी देर आप मेरे साथ में यहाँ पर कनेक्ट रहेंगे। थोड़े दिन पहले हम अहमदाबाद में थे, वहाँ पर हमारा एक सेलिब्रेशन्स हो रहा था, और वो सेलिब्रेशन्स में फर्स्ट डे पर हमारी शोभा यात्रा चली जा रही थी, और वो शोभा यात्रा में घोड़े लाए गए थे, पेरेंट्स भी साथ में थे, उसके छोटे छोटे बच्चे भी साथ में थे। उसमें से एक पेरेंट्स ने मन में सोचा कि मेरा ये छोटा जो लाल है उसको मैं घोड़े पर बिठाऊं, और उन्होंने घोड़े पर उसको बिठाया, घोड़े पर बैठने वाले ने उसको पकड़ा और वहाँ पर घोड़े पर बिठा करके वो दूर से सेल्फी ले रहे थे, उसके फोटोग्राफ्स ले रहे थे। उसी समय दौरान उसका जो छोटा लाल घोड़े पर बैठा वो जैसे ही बैठ के तुरंत ही वो रोना चालू कर दिया, पापा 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 करके हाथ नीचे की ओर, और वो पापा को पुकार रहा है कि पापा आप जल्दी आओ करके। ये छोटी सी घटना क्या मैसेज देती है? घोड़े पर बिठाना वो पेरेंट्स की ख्वाहिश थी, परंतु बेटे की ख्वाहिश ये थी कि मुझे पापा के साथ रहना है। हेलो, हमारी ख्वाहिश बहुत बड़ी बड़ी हो सकती है, परंतु हमारे बच्चों की ख्वाहिश जो है, उसकी जो इच्छाएं हैं, वो यदि हम पूरी करेंगे तो हो सकता है कि आने वाले भविष्य में वो हमारी ख्वाहिश भी पूरी करे। आज यहाँ पर जितने भी पेरेंट्स हैं, आप यहाँ पर ये जो भी परफॉर्मेंस देख रहे हैं, वो सारा परफॉर्मेंस हमारे टीचर्स ने बहुत मेहनत करके तैयार करवाए हैं। आप भी देखते हैं वो टीचर्स सभी एजुकेशन में भी उसको प्रिपेयर कर रहे हैं, और उसके वजह से आपके बच्चों में चेंज है। परंतु एक छोटा सा निवेदन ये भी है कि जब भी हम हमारे बच्चों को इतना आगे बढ़ाना चाहते हैं, तभी कोई एक टीचर या कभी कोई एक स्कूल या कभी एक ही व्यक्ति उसका डेवलपमेंट नहीं कर सकती है। उसमें जितने भी लोग हैं सराउंडिंग में, उसको सभी को सपोर्ट करना चाहिए, और उसमें सबसे अहम भूमिका और सबसे अहम जिम्मेदारी जिसकी भी है, और वो है हमारे पेरेंट्स की। थोड़े दिन पहले एक घटना हुई थी, हमारे थोड़े बच्चे यहाँ से गए थे एक पार्टिसिपेशंस करने के लिए, और वहाँ पर कॉम्पिटिशन्स के अंदर हमारे बच्चे गए और उसके साथ में पेरेंट्स भी गए थे। तो वैसे दूसरी स्कूल के भी पेरेंट्स आए थे और वो भी वहाँ पर पार्टिसिपेशंस कर रहे थे, शायद आप में से भी कई सारे लोग गए होंगे। क्रिकेट की टूर्नामेंट थी और वो क्रिकेट की टूर्नामेंट के अंदर ही आप गए थे, याद है किसी को, राइट? तभी वहाँ पर आपने देखा होगा एक चीज़ कि हम वहाँ पर जाने के बाद में हमने हमारे बच्चे को छोड़ दिया और हम सभी बैठ गए जहाँ पर पेवेलियन में हमें कुर्सी दी गई थी, वहाँ पर जाकर के आराम से बैठ गए। हमने देखा मैच कैसा रहा, जीते नहीं जीते, हमारे बच्चे वहाँ पर फाइनल में जा कर के आए हैं, तो हमारे पेरेंट्स भी वहाँ पर बैठे हुए थे, और वैसे ही दूसरे स्कूल के पेरेंट्स भी आए हुए थे, और उसमें से एक दो अच्छी स्कूल के जो पेरेंट्स थे वहाँ पर, वो पेरेंट्स हमेशा उसके पीछे ही थे। मतलब कि उनका बेटा वहाँ पर जा रहा है तो उसकी नज़र उसके बेटे पर, और उसके बेटे के साथ में कहाँ पर उसका हौसला बढ़ाना है वहाँ पर तालियाँ, और उसके साथ में कहाँ पर खड़ा रहना है, कहाँ पर बैठना है, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है, सभी जगह पर बैकिंग ऑफ द पेरेंट्स वॉज इम्पॉर्टेंट इन दैट। आई थिंक यू माइट हैव फाउंड दिस वन, राइट? आपने देखा होगा हर एक जगह पर पेरेंट्स का जो बैक सपोर्ट है वही बच्चे को हमेशा आगे लेके जाता है। स्कूल, पेरेंट्स और उसके साथ में मैनेजमेंट, ये तीन मिल जाए, टीचर्स, मैनेजमेंट और पेरेंट्स, ये तीन मिल गए तो फिर बच्चे इतने ऑलराउंड डेवलपमेंट होते हैं कि उसकी कोई सीमा नहीं होती है। मेरे यहाँ पर जितने भी पेरेंट्स उपस्थित हैं सभी को करबद्ध प्रार्थना है, आप सभी बहुत अच्छे आशय से, इंटेंशन से यहाँ पर श्री स्वामीनारायण गुरुकुल में एडमिशन्स दिलवाए हैं। आपका सभी का बहुत हमें सपोर्ट रहा है और पूरे साल तक ये सपोर्ट आपका जारी रहा है। भविष्य में हम जहाँ पर है वहाँ से और एक कदम आगे बढ़े, इसके जिम्मेदारी के साथ में हम यहाँ पर ये बात को ख़त्म कर रहे हैं। सबसे
अंतिम बात, वैसे तो श्री स्वामीनारायण गुरुकुल में हमारे यहाँ पर 75 साल से सबसे पहला गुरुकुल यही है और 75 साल से गुजराती मीडियम चल रहा था। 4 साल पहले इसकी शुरुआत की गई तो उनके संकल्प करने वाले और उसका निर्माण करने वाले भी पूज्यपाद महंत स्वामी जी आज हमारे बीच में यहाँ पर उपस्थित है। तभी तो स्वामी हैदराबाद में थे, स्वामी जी ने हैदराबाद में बैठ कर के ही संकल्प किया कि राजकोट में अपना जो स्कूल है वहाँ पर पीछे की और एक बड़ा इंटरनेशनल स्कूल हो और वहाँ पर इंग्लिश मीडियम का प्रारंभ हो, और उसी के संकल्प के अनुसार और वहाँ हमारे पूज्य संत वल्लभ दास जी स्वामी जी यहाँ पर है। स्वामी जी ने बहुत कड़ी मेहनत करके सुबह में 6 बजे उठ करके स्वामी जी ने यहाँ पर पानी लगाया है और तभी जा कर के हमें ये सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पर उपलब्ध हुई है और आज हमारे बच्चे इसमें अच्छी तरह से संस्कार के साथ में शिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। माय डियर पेरेंट्स, ये बात मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ कि संत लोग यहाँ पर निस्वार्थ भाव से आपके बेटे के लिए ये सभी कार्य कर रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां पूज्यपाद महंत स्वामी जी और उनको श्रेय जाता है और संत वल्लभ दास जी स्वामी जी और सभी संतों के लिए। अस्तु, जय स्वामी नारायण। बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी। डियर पेरेंट्स, हमारी शाखाओं में 275 से भी ज़्यादा संतगण है। सभी संत इन अलग अलग गुरुकुल शाखाओं में नहीं थे, सभी संत हमारे निर्माणी, निस्वादी, निरहंकारी। इन संतों को कभी किसी चीज़ का मोह नहीं, ना ही कभी किसी के मान सम्मान की अपेक्षा रही है। हमारे पूज्य श्रुति स्वामी जो है वह हमारे स्कूल का निरीक्षण कर रहे हैं। हम सभी सौभाग्यशाली है कि हमारे साथ ऐसे विद्वान, विचक्षण और हमारा निरीक्षण करने वाले संत है। And now, ladies and gentlemen, get ready to witness the creative and vibrant probe dance, where students will showcase their talents by using of chairs and pom-poms as probes. The students have put lot of effort and hard work to perfect their moves. So, let's put your hands together and welcome our friends on the stage with their creative performance. Parents, a small note for you. The whole performance is available on YouTube. The whole performance is live on YouTube, so you can have a look at it. Please have a huge round of claps for our little ones. No, I can't hear the claps. A bit louder? Yes. Now it calls for annual dance. Feel the magic in the air, ay ay ay, love in the air, ale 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 ale. Feel the magic in the air, ay ay ay, love in the air, ale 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 ale. Feel the magic in the air. Magic sister, Red One, Shawty.
बैली जैसे धूल उड़ा के सींग उठा के तुम भी नाचो, बाजे जम के ताल ढोल बेटा राजू उड़ के नाचो, हीरो से भी तेज कोई कर सके जो भेद नाचो, अस्तबल में घोड़े जैसे पाक टोर छोड़ नाचो, मिट्टी जो तो रोट मोटा मिर्च खा के ऐसे नाचो, हाँ जा छोरे हाँ जा गोरे हाँ जा छोरे, नाचो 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 वीर नाचो, नाचो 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 यार नाचो, नाचो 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 कच्ची कैरी जैसा कट्टा नाचो, नाचो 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 बिच्छू काटा लागे ऐसा नाचो। देखो धंधना के रोगी नाचे, शोर सुन लो है धमाका जैसे शेर हाथी नाचे, देखो दिल का ये मेला यारा अपने साथ नाचो, एड़ियों के जोरों पे तुम धड़ाक देसी नाचो, ओ पसीना माथे का चमके धमके ऐसे नाचो, हाँ जा छोरे हाँ जा गोरे हाँ जा छोरे, नाचो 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 वीर नाचो, नाचो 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 यार नाचो, नाचो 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 आगो अद्भुत निशब्द। इस नाचो नाचो डांस को हम समर्पित करते हैं हमारे सभी संत और हमारे जितने भी सारे उत्सव है, प्रसंग है, अमृत महोत्सव है, उनको यहाँ नाचो नाचो सॉन्ग डेडिकेटेड यहाँ पे किया गया। हेलो पेरेंट्स, क्या आप जानते हैं कि अब तक कितने प्रॉप्स का यूज हुआ है और अभी भी होने वाला भी है? ये प्रॉप डांस उसका एक सिर्फ छोटा सा एग्जाम्पल था। आई एम वेरी ग्लेड टू इन्फॉर्म यू दैट वी हैव यूज्ड 51 टाइप ऑफ प्रॉप्स इन होल प्रोग्राम। द बिगेस्ट चैलेंज फॉर अस वॉज प्रॉप्स मेकिंग, बट ऑल क्रेडिट्स गोज टू अवर टीचर्स एंड सपोर्ट स्टाफ, दे हैव वेरी वर्क हार्ड। हमारे साथ एक गेस्ट तुलसी भाई फ्रॉम चार्विक इंस्टीट्यूट, उनको हम तह दिल से उनका हम स्वागत करते हैं। सॉरी, तुलेश भाई फ्रॉम चार्विक इंस्टीट्यूट, उनका हम तह दिल से स्वागत करते हैं। स्वामी जी के पास आकर वहाँ मोमेंटो स्वीकार करेंगे श्री तुलसी तुलेश भाई। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए इतने सारे परफॉर्मेंस हो और बीच में हमें महंत स्वामी का आशीर्वाद न मिले तो थोड़ा कुछ अधूरा सा लगेगा। पूज्य प्रातस्मरणीय सद्गुरुवर्य महंत स्वामी को, महंत स्वामी के चरणों में मैं अनुरोध करता हूँ कि वे अपने आशीर्वचनों से हम सबको पावन करें। पूज्य महंत स्वामी जी। सर्वावतारे भगवान स्वामीनारायण, प्यारे संतगण, स्कूल के प्रिंसिपल डायरेक्टर सर, सभी स्टाफगण, प्यारे बच्चों के सभी अभिभावकगण, जय स्वामीनारायण। स्वामीनारायण गुरुकुल इंटरनेशनल स्कूल राजकोट, उनका जब हम एनुअल डे मना रहे हैं, प्यारे सभी अभिभावकगण, ये स्वामीनारायण गुरुकुल का यूनिक यही है कि
बच्चों को अभ्यास के साथ, एजुकेशन के साथ उनमें अच्छे संस्कार डालना, ये स्वामीनारायण गुरुकुल का यूनिक है। आज एजुकेशन तो बहुत बढ़ गया है, दुनिया में बहुत से एजुकेशन के अच्छे अच्छे स्कूल भी आ रही है और आई है, फिर भी आज जो बच्चों में संस्कार दूर हो जा रहे हैं उनकी कोई चिंता बहुत कम करते हैं ऐसा लग रहा है। आदमी सुखी होता है वो अच्छे संस्कार से होता है, अकेली विद्या या तो अकेले धन से ही वो आदमी सुखी नहीं होता, लेकिन उनमें अच्छे संस्कार रहेंगे तो शायद कम धन कम संपत्ति होगी तो भी वो अपनी लाइफ में सुखी होगा। तो स्वामीनारायण गुरुकुल का मुख्य रोल यही है कि बच्चे में अच्छे संस्कार के साथ एजुकेशन आए। एजुकेशन भी आज जरूर है, जरूरत है, फिर भी जो एजुकेशन संस्कार के बिना एजुकेशन रहेगा तो अनर्थकारी ही होगा। आप सभी जानते हैं कि हमारे रामायण में जो कथा आ रही है कि रावण उस समय का सबसे बड़ा एजुकेटेड आदमी था और ब्राह्मण था, फिर भी वो सुखी नहीं हुआ। उनका कारण एक ही है कि वो उनमें संस्कार की कमी थी, धन की कमी नहीं थी, सोने की लंका थी, एजुकेशन की कमी नहीं थी, वो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे हुए थे, फिर भी एक संस्कार की कमी रह गई, वो बचपन से ही रह गई। उनका कारण था उनकी माता थी वो केकसी, वो पहले से ही वो असुर की बेटी थी और उनमें संस्कार नहीं थे, नहीं तो रावण का पिता तो विश्रवा मुनि थे, लेकिन उनकी माता केकसी के हिसाब से उनमें ऐसे दुस्संस्कार पड़े थे, उन इसके लिए वो सुखी नहीं हुआ। एक व्यायामशाला थी, वो व्यायामशाला में युवक लोग एक्सरसाइज कर रहे थे, जिम में एक्सरसाइज कर रहे थे, वहाँ पर गांधी जी गए और जो युवक लोग थे वो एक्सरसाइज कर रहे थे उनको पूछा, ज़्यादातर व्यायामशाला में हनुमान जी का स्टैच्यू रखते हैं तो वहाँ पर हनुमान जी का स्टैच्यू था, तो गांधी जी ने पूछ दिया वो सभी युवक लोगों को कि ये कौन का स्टैच्यू है। युवकों ने जवाब दिया कि हनुमान जी का स्टैच्यू है। गांधी जी ने दूसरा प्रश्न कहा, पूछा कि हनुमान जी का स्टैच्यू इधर क्यों रखा, तो युवक लोगों ने बताया कि हनुमान जी शक्ति के प्रतीक है, उनमें बहुत शक्ति है, इसलिए जो जिम में आते हैं वो तो शक्ति पाने के लिए ही आते हैं, इसलिए उनका स्टैच्यू रखा है। गांधी जी ने और प्रश्न किया कि रावण का स्टैच्यू क्यों नहीं रखा, रावण भी हनुमान जी जैसा ही बलवान था, हनुमान जी ने द्रोणाचल को उठाया था तो रावण हमेश के लिए कैलाश को उठाते थे, ये वो उनका एक्सरसाइज होगा क्या कुछ होगा उनकी भावना, लेकिन कैलाश को हर दिन उठाता था, तो रावण का स्टैच्यू क्यों नहीं रखा। तो सब युवक है वो मौन हो गए, उनको उनके पास उसका उत्तर नहीं था। गांधी जी ने बताया कि चलो मैं ही उनका उत्तर देता हूँ, रावण में शक्ति थी पर भक्ति नहीं थी, हनुमान जी में शक्ति और भक्ति दोनों थी, वो भगवान राम के अनन्य भक्त थे। प्यारे अभिभावक गण, हमारा जो नया जनरेशन है उनकी चिंता करके हमारे गुरुदेव ने ये गुरुकुल की स्थापना की है, उनका मुख्य यूनिक यही है कि उनमें अच्छे संस्कार हो,
विद्या भी अच्छी हो होनी चाहिए आज के ज़माने में, पर अच्छे संस्कार भी हो। तो प्यारे अभिभावकगण, ये स्वामीनारायण गुरुकुल में आपका जो नया जनरेशन है, आपके बच्चे हैं, वो उनका अच्छे संस्कार का जतन किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि आपके बच्चे में अच्छे संस्कार है और आपके पास ज़्यादा संपत्ति नहीं है तो चिंता करने की ज़रूरत है। अच्छे संस्कार है तो और संपत्ति ला लेंगे, और आपके पास संपत्ति बहुत है और आपके बच्चे में संस्कार नहीं है तो आपने जो पूरा अचीव किया है वो कभी नष्ट कर देगा, उनका कोई भरोसा नहीं। तो प्यारे अभिभावकगण, आपकी सही संपत्ति तो आपके संस्कारवान बच्चे ही है। अच्छे संस्कारवान हो गए तो आपके दिल में शांति होगी, नहीं तो आप कितना भी संपत्ति पाया होगा और बच्चे में संस्कार नहीं होगा तो आप शांति से मृत्यु आप मर नहीं सकेंगे। मरते मरते भी आपके चिंता रह जाएगी कि क्या करेगा संपत्ति का, वो कोई भरोसा नहीं है। तो प्यारे अभिभावकगण, अच्छे संस्कार ये गुरुकुल में खास करके ये संस्कार दिए जाते हैं कि अपने पेरेंट्स को, अपने वडील को रिस्पेक्ट देना, उनको पाव पड़ना, भगवान में आस्था रखना और बैड हैबिट से दूर रहना। खास करके ये तीन पर ज़्यादा वजन दिया जाता है। और कहीं स्वामी जी ने बताया ऐसे सामाजिक वैल्यू वगैरह उनके जीवन में निहित किए जाते हैं। जब भी बच्चा छोटा होता है तो उनमें ग्रास्पिंग पावर बहुत रहता है, और बताया जाता है, आज रिसर्च में बताया जाता है कि बच्चा 15-16 साल का होता तभी में पूरे जिंदगी का वो उनमें उपयोगी होता, इतना ग्रास्पिंग कर लेता है, ग्रहण कर लेता है। बाद में तो बात उनका फिनिशिंग ही होता है, ग्रहण करने का टाइम तो यही होता है। यही समय में उनमें अच्छे संस्कार आ जाएंगे तो अपनी ज़िंदगी भर वो अच्छा रहेगा और सुखी होगा, अपने माता पिता को सुखी करेगा, आजू बाजू का समाज को सुखी करेगा और देश का नाम रोशन करेगा। तो इसलिए ये स्वामीनारायण गुरुकुल में आप सबने अपने वाल सोए बेटे को एडमिशन लिया है, तो मैं आप सबको धन्यवाद देता हूँ कि आपके हृदय में भी संस्कार की कीमत है, ओनली एजुकेशन की कीमत नहीं है। यही बताता है, हम सब मिलके भगवान को प्रार्थना करते हैं कि आपका जो नया जनरेशन है उनमें अच्छे संस्कार हो और वो कुटुंब, देश और सबका ब्रांड बढ़ाए, ऐसी भगवान के चरणों में प्रार्थना करके मैं विराम लेता हूँ। जय स्वामीनारायण। थैंक यू सो मच स्वामी जी। आपके अनमोल एवं अमृतवय वचनों से हम सबको पावन होने का सौभाग्य मिला, तहे दिल से आपका शुक्रिया। थैंक यू। मूविंग टू नेक्स्ट परफॉर्मेंस। एंड नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, इट इज टाइम फॉर अनदर स्पेशल परफॉर्मेंस दैट विल रिमाइंड अस द पावर एंड ग्रेस ऑफ द डिवाइन। दिस डांस इज कॉल्ड नुक्कड़ वाले। दिस इट विल शोकेस हु वी आर, हाउ वी आर, बिकॉज ऑफ द ब्लेसिंग ऑफ द गॉड। एज वी वॉच दिस परफॉर्मेंस, लेट अस रिफ्लेक्ट द इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड एंड ह्यूमिलिटी इन अवर लाइफ। लेट्स रिमेंबर हु वी आर ऑफ दैट ऑल एंड बिकॉज ऑफ द ब्लेसिंग ऑफ द ऑल माइटी। सो विदाउट एनी फर्दर वेट, Please welcome our talented students who are going to perform a beautiful and inspiring performance. So let's give a big round of applause. Dear parents, ये सभी नन्हे बच्चे जो आप देख रहे हैं उनमें हमने props के लिए वहाँ पे elastic का use किया है। हम सभी teachers जब बच्चे practice कर रहे थे
उस दौरान वहीं पे थे, तो मैंने और तैयब सर ने भी ट्राई किया कि इलास्टिक लगा के थोड़ा चल के दिखाए, लेकिन इट्स वेरी हार्ड। लेकिन फिर भी ये छोटे छोटे बच्चे जो है वो तो लास्टिक लगाकर अपने हाथ और अपने पैरों में लास्टिक लगाकर आज आपके सामने डांस करने वाले हैं, तो तालियां तो बजनी ही चाहिए। वंडरफुल, ओ नुक्कड़ वाले नाना जी प्लीज क्लैपिंग, ओ नुक्कड़ वाले नाना जी प्लीज क्लैपिंग। सूरज ढलता जाए, चांद उगता जाए, दिन ये कहाँ से आए और कहाँ पे चला जाए। छोटे बच्चों का यहाँ प्रश्न है कि यहाँ सवेरा कहाँ से आता है और कहाँ चला जाता है। गैया तो घास खाती है तो फिर ये दूध कहाँ से आता है।
इन शब्दों से ईश्वर की प्रतीति एवं ईश्वरत्व का भाव इस शब्दों में प्रदर्शित किया गया है। अद्भुत उत्तम। In the light of knowledge, we all shine bright to achieve our dreams and reach new heights. Education isn't enough to thrive. We need good habits to keep us alive. Only education is not important. With it, many things are important. The same idea and same concept our kids are going to perform. For that, I require our parents to have a big round of applause. Parents, support our kids. The energy is very low. I need claps, more claps. Yes, that's the spirit. Now it feels like annual function. Thank you. And now, ladies and gentlemen, it is time for another special performance that will remind. Sorry. That will. It is about Gyan Ki Roshni, how a bright education leads to a bright future. So let's welcome them with huge round of applause. Thank you.
Yes, oldest study and no play makes Jack a dull boy. At Gurukul, we don't just give education. We give them 360 degree of skills and holistic development. We teach them Vidya, Sadvidya, and Brahmvidya. We have our expert sessions lined up for a whole year. Last year, we had expert session with dentist, we had expert session with grand branch officer, we had expert session with disaster management, we had expert session on composition writing also. Along with it, every Saturday, we have a special session for our students. We have spiritual assembly for our students where kids are guided by Swamiji's. So this is a place where kids grow, develop and prosper. It was amazing. You all conveyed an important message, the importance of education in creative and entertaining way. Dear parents, get ready to travel back to the prehistoric era with our talented junior KG students who end their incredible dinosaur dance. In the deep jungle lived mighty beast, a creature unlike any other, to say the least. And though it's gone, we still recall the mighty beast that once stood tall. But now we dance like dinosaur, stomping and roaring forevermore. Our bodies move to prehistoric tunes as we honor the beast that ruled once again. So parents, please clap for our adorable little cute dinos. सभी मुझसे दूर भागे, जब भी मेरा गुस्सा सभी देखे, मैं हूँ अब तक का सबसे स्मार्ट डीनो, मैं सबसे स्मार्ट, मैं सबसे स्मार्ट, मेरा सिर है बड़ा पर छोटे हैं हाथ, एक बारी लंबी पूंछ देती जो मेरा साथ, ट्राइनोसोरस रेक्स है सबका राजा. है मेरा जंगल और मैं हूं राजा, छोड़ दो हमें, सभी मिलके कहें, मैं हूं टी-रेक्स बलवान और क्रूर, मुझे आता देख सभी भागे दूर, ट्राइनोसोरस रेक्स है बलवान और क्रूर, और ये है मेरा गाना. Thank you.
absolutely adorable. They were looking very cute in their costumes. A fun fact for our parents. The word dinosaur means a terrible lizard. But for your kind information, there were many kinds of dinosaurs. There were many kinds of reptiles as in dinosaur. There used to be reptiles, birds like pterosaurs and ichthyosaurs. It is an absolute delight to watch these little ones transformed into dinosaurs and perform their dance moves with such an energy and enthusiasm. Their costumes were absolutely adorable to them and made them just look like a real-life dinosaur. The little ones look absolutely fantastic, and it was so impressive to see how they all remembered all the steps and perform with such an energy. Our students have presented a very dance on which shows the importance of education in our life and how it can lead to good life. So these students will guide us to good life by incorporating all the good habits like having nutritious food, maintaining hygiene, and leading to an active life. So please put your hands together and welcome our friends. Once you're determined, you can do anything and everything. Determination will make you do everything, and with the same idea and same concept, our kids are going to showcase their talents. Please have a huge round of applause for them. ऊंचे रहे जो तेरे कद से इरादे तो ये फलक मगरूर मैं
ब्रेवो, व्हाट अ नाइस परफॉर्मेंस. जो कोई भी पेरेंट्स है वो फोटोग्राफी कर रहे हो तो फोटोग्राफी टोटली प्रोहिबिटेड. आप सबको आपके बच्चे के फोटोज़ हमारे गुरुकुल के ओर से 10 दिन के बाद मिलने ही वाले हैं. जो कोई भी फोटोग्राफ्स लेना चाहते हैं वो हमारे स्कूल के एडमिन विभाग का संपर्क करके 10 दिन के बाद ले सकते हैं. डियर पेरेंट्स, आपको बताते हुए मैं गर्व का अनुभव करता हूँ कि कहीं ऐसे विद्यालय है जहाँ पोएट्री सिर्फ पढ़कर सुनाकर उनको समझाया जाता है, लेकिन इन अवर SGIS लीड इज गोइंग ऑन. लीड एक पूरा सॉफ्टवेयर बेस्ड एजुकेशन है वो हमारा चल रहा है, जिसमें पोएट्री कैसे बनानी है वह 3rd-4th स्टैंडर्ड से सिखाया जाता है. तो एक हमारे लिए गर्व की बात है. वाओ, दैट वाज एन अमेजिंग डांस परफॉर्मेंस बाय टैलेंटेड डांसर्स. देयर डांस परफॉर्मेंस ऑन थानलिया और स्कूल चले वाज ट्रूली इंस्पायरिंग एंड डिलीवर्ड अ पावरफुल मैसेज टू फॉलो योर ड्रीम्स एंड योर पैशंस. नाउडेज इट इज टू इम्पोर्टेंट to encourage our children to follow their interests and their talents. And now it is time for another performance. Our talented juniors are going to perform a dance on a beautiful song, Le Chalang. This song is all about living life, to not letting anybody to hold you back. So get ready to energized by their performance. So let's give them a big round of applause. Dear parents, जो कोई भी वो साइड में खड़े हैं पेरेंट्स, कृपया अपना स्थान ग्रहण करें. बैठकर आनंद और लुफ्त उठाइए. कृपया बैठ जाइए. Yeah.
माथे लगा मिट्टी माथे लगा मिट्टी माथे Wonderful, wonderful, wonderful. Truly energizing and captivating performance. Parents, I would request a huge round of applause for them. They deserve it. Now, we have lined up two interesting performances for you. But before that, I would like to call someone who is forerunner of this organization. We feel grateful to have him here. His inspiration to all. A person who is striving for perfection. Who is navigator of this flagship? I would like to call our beloved director, Sri Srikant Anna, sir. Please, sir. Please, have a few words. Jai Swaminarayan. Respected Sant Vallabh Swamiji. Anand Swamiji, Nirgun Swamiji, Shruti Swamiji, all the respectable saints here, my close friends Parag Bhai, Paresh Bhai, Tulesh Bhai, all the guests who left before this, thoda guest avine je vaya gaya bada. Friends, aaje je function che nana baadko nu che, we have the function for small kids from grade nursery to grade 2. Last year we had one common function. Because the school strength was 350, this year we have crossed 700, and that's why we came for two functions, so that every student gets the chance. So put your hands together for these wonderful children who are coming here and working so hard. Pichle 12 dino se 22 tarikh ko exam khatam hui. Santo ko, teachers ko, parents ko, wapas ek bar kuch remind karna chahunga, yadi dilana chahunga. Lagbhag 25 tarikh ke aaspas. हमारी एक जूम मीटिंग हुई थी पेरेंट्स आप बहुत सारे जुड़े थे हाथ ऊपर कीजिए यस 25 तारीख के आसपास हमारी जूम मीटिंग हुई उस दिन पे हमने तीन मुद्दे के ऊपर डिस्कस किया था पहला मुद्दा था हमारा SLM स्टूडेंट लेड कॉन्फ्रेंस मैंने कहा था कि हर बच्चों को स्टेज पे आना है कंपलसरी परफॉर्म करना है हर बच्चे को स्टेज मिलेगा हर बच्चे को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार करना है और फर्स्ट स्टैंडर्ड के बच्चों ने पेरेंट की मदद से टीचर्स की मदद से जूनियर सीनियर सभी ने प्लेआउट से लेकर सॉरी नर्सरी से शुरू करके स्टैंडर्ड सेकंड तक और आगे जाकर टेंथ स्टैंडर्ड तक सभी बच्चों ने स्टेज पर आकर परफॉर्म किया एक एक बच्चों ने 5-5 मिनट की स्पीच दी और इस पूरी एफर्ट्स में हमने जो देखा कि जो बच्चा स्टेज पर आ नहीं रहा था वो स्टेज पर आकर पूरी स्पीच बोल रहा था कॉन्फिडेंस के साथ इंग्लिश में और ये हो पाया ओनली बिकॉज ऑफ द एफर्ट्स ऑफ द टीचर्स और सेकेंड विद द एफर्ट्स ऑफ द पेरेंट्स एक बार आपके ये एफर्ट्स के लिए जो आपने हमें दिए हैं एक बार सारे पेरेंट्स के लिए एटलीस्ट अपने बाजू वाले पेरेंट्स के लिए अपने लिए तो मत बजाओ पर बाजू वाले पेरेंट्स के लिए बजाओ वी आर वेरी हैप्पी एंड कॉन्फिडेंट कि आपके सारे बच्चे अब इंग्लिश में बोलने लगे हैं बहुत सारे बच्चे स्कूल में तो इंग्लिश में ही बातें करते हैं वी आर रियली हैप्पी फॉर दिस नंबर वन नंबर टू उसके बाद मैंने आपको एग्जाम्स के बारे में बताया था कि हमारी एग्जाम शुरू हो रही है और हमारी सबसे बड़ी स्पेशलिटी निर्गुण स्वामी जी आनंद स्वामी जी श्रुति स्वामी जी सब यहाँ पर प्रेजेंट है एकेडेमिकली आप कनेक्टेड हो तो एक और बात बताना चाहूँगा कुछ ज़्यादातर पेरेंट्स जो हमारे सामने बैठे हैं वो गुजराती है इसलिए ये लाइन गुजराती में बताना चाहूँगा जयरे कोई नवा एडमिशन माटे अपनी पास पेरेंट्स आए अने बाळक जो भणवा में खूब नबड़ू होय अने सेकेंड थर्ड फोर्थ स्टैंडर्ड में एडमिशन जोतू होय तो लोअर स्टैंडर्ड में नाना बाळकों में एडमिशन आपवू अघरू थई गयू छे मोटा छोकरा में आपवू सहेलू थई गयू छे बिकॉज आपणे नाना बाळकों में गोखणपट्टी थी बिल्कुल शीखड़ाता नहीं बिल्कुल पेपर्स बहार थी आवे छे ने तमारा बाळको बहारना पेपर्स जाते पोतानी जाते लखे छे पुट यू हेन्स टुगेधर फॉर दिस वंडरफुल चिल्ड्रन बधा बाळको माटे एक बार जोरदार ताड़ी आना माटे वन सेकेंड नोटिस फॉर ऑल ऑफ यू देट योर रिजल्ट इज ऑन 6th 6 तारीखे सवारे 10 थी 12 इट इज योर रिजल्ट यू हेव टू कम टू स्कूल सवारे 10 थी 12 માં 6 તારીખે દેટ ઇઝ અ સેટરડે યુ હેવ ટુ કમ ટુ સ્કૂલ યોર પેપર્સ વિલ બી શોન ઓલ ધ ટીચર્સ વુડ બી પ્રેઝન્ટ હિયર એન્ડ યુ વિલ બી કલેક્ટિંગ યોર રિઝલ્ટ ફ્રોમ હિયર એલોંગ વિથ ધીસ થર્ડ મેં તમને કીધું હતું તમારા બાળકોને એન્યુઅલ ફંક્શનમાં પાર્ટિસિપેટ કરવાનું છે સંતોને ખાસ માહિતી આપીશ કે અમે બધા જ
બાળકોના પેરેન્ટ્સને એવું કીધું હતું કે પાર્ટિસિપેટ કરવું ફરજિયાત છે, અને મેં એમ પણ કીધું હતું પેરેન્ટ્સને કે જો આમાં એવી કોઈ વાત લઈને મારી પાસે નહીં આવતા કે આમાં કોસ્ચ્યુમના 200 રૂપિયા થાય ને 250 રૂપિયા થાય. એટલે બધા જ પેરેન્ટ્સે 100% સપોર્ટ કર્યું. એક ક્લાસમાં અગર 39 સ્ટુડન્ટ ભણતા હોય ને તો 37 કે 38 સ્ટુડન્ટ એન્યુઅલ ફંક્શનમાં પાર્ટિસિપેટ કરે છે. ઇટ ઇઝ ઓલ બીકોઝ ઓફ ધ સપોર્ટ ઓફ ધ પેરેન્ટ્સ. પેરેન્ટ્સ, ઇટ ઇઝ નોટ ધ ક્લેપ વિચ કમ્સ ફ્રોમ વન એન્ડ, તાલી એક હાથથી નથી વાગતી. તમારા માટે થઈને ઘનશ્યામભાઈને અમે વાત કરી કે અમારે બાળકો માટે સારી એલઈડી, સારા ઇફેક્ટ જોઈએ છે. ઘનશ્યામભાઈની એમની ટીમ અવડી મોટી એલઈડી ઊભી કરી દીધી છે. ધીસ ઇઝ ઓલમોસ્ટ આઈ થિંક 80 ફીટ, 70 થી 80 ફૂટની એલઈડી આપણા બાળકો માટે, જેથી કરીને એ ફંક્શનની ઇફેક્ટ આવે, બાળકોને મજા આવે, એટલા માટે એમની ટીમે આપણા માટે કરી છે. એકવાર સ્પેશિયલ ક્લેપ્સ ફોર ઘનશ્યામભાઈ એન્ડ ટીમ. એલોંગ વિથ ધીસ સાઉન્ડ ટીમ, આપણા શ્રીવલ્લભ સ્વામી જે સાઉન્ડ સંભાળે છે, ખૂબ જ ડે એન્ડ નાઇટ ડેડિકેટેડ હોય છે. અને સ્પેશિયલી જ્યારે અમારે જરૂર હોય ત્યારે અમે સ્વામીને વાત કરીએ કે સ્વામી અમારે એક સાથે 10 માઇકની પ્રેક્ટિસમાં જરૂર છે. કોઈ પણ જગ્યાએ કેટલી પણ ઇવેન્ટ ચાલતી હોય, સ્વામીજી મેનેજિસ ફોર અસ. એન્ડ શ્રીવલ્લભ સ્વામીજી એન્ડ અનુપમ સ્વામીજી ઓલવેઝ આઉટરાઇટલી અવેલેબલ. આજે વરસાદ હતો, મને બીક હતી કે આપણે નહીં કરી શકીએ, પણ આમના બંનેના ડેડિકેશનથી આ સાઉન્ડ બધો શક્ય થાય છે, જે મારા અવાજ તમારા કાન સુધી પહોંચે છે. પ્લીઝ પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર ધીસ લાઇવલી ડેડિકેટેડ સેન્ટ્સ, બિકોઝ આપણને બધાને તો છેલ્લે તાલીઓનો મોહ હોય છે. આ તો નિસ્વાર્થ સંત છે કે જેને એ કોઈ મોહ નથી, એમને કોઈ કનેક્શન નથી, એ ફક્ત બાળકોની અને આ સંસ્થાની અને ભગવાન સ્વામિનારાયણની સેવા કરે છે. એવી જ રીતે નિર્ગુણ સ્વામીજી, શ્રુતિ સ્વામીજી અને સત્ય સંકલ્પ સ્વામીજી, આ બધા સંતો એવા છે કે જ્યારે અમે કોઈ પણ એમની પાસે વાત લઈને જઈએ કે અમારે બાળકોના એન્યુઅલ ફંક્શન એક નહીં બે કરવા છે, બધા બાળકોને ચાન્સ મળી જશે ને, નગર 3 કરો. ધીસ આર ધ વર્ડ્સ, પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર ઓલ ધીસ સેન્ટ્સ. હું સ્વામીજીની પાછળ પડ્યો હતો, સ્વામીજી આજે બેઠા છે એટલે કહું છું. મેં સ્વામીજીને કીધું મારે બસ સ્કૂલમાં રાખવી જ નથી, આ મારા વર્ડ્સ હતા, બસ મારે રાખવી જ નથી. પણ સ્વામીજી પાછળ પડ્યા છે, બસ રાખવી જ છે, ક્યારે શરૂ કરશે પણ શરૂ કરી આપશે. સો પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર નિર્ગુણ સ્વામીજી. સેમ વે વી હેવ વિથ અસ પૂજ્ય સંત વલ્લભ સ્વામીજી, એન્ડ હુ ઇઝ આઉટરાઇટલી, કોઈ પણ વસ્તુની જરૂર હોય, ક્યારે પણ કઈ વસ્તુ અમે સ્વામી પાસે માંગીએ, અમારા સૌથી વડીલ સંત છે અહીંયા, સિનિયર ઇન એજ ઓલ્સો, અને એમને કાંઈ પણ માંગીએ તો અમારા સ્વામીજી અમારે આ બાળકો માટે આવું કરવું છે, થઈ જશે. આપણે 5 દિવસ પછી જગ્યા ઉપર ગયા હોય ને તો આપણને ફોન આવે, તમે અહીંથી નીકળ્યા હતા, યસ, અહીંયા આવો તો આપણે જઈએ, તો કે જો આ બાળકો માટે તમે કીધું હતું ને બનાવવાનું, જો આ બનાવવાનું કામ ચાલુ છે, અડધું બની ગયું, આ ડિઝાઇન બરોબર છે. પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર ઓલ ધીસ રેસ્પેક્ટેબલ સેન્ટ્સ, વિધાઉટ ધેમ ધીસ ઇઝ નોટ પોસિબલ. ફ્રેન્ડ્સ, તમે છેલ્લી બે ઇવેન્ટ નિહાળો એ પહેલાં તમારે એક સ્પેશિયલ તાલી પાડવાની બાકી છે, બિકોઝ આઈ એમ સીઈંગ દેટ સિન્સ લાસ્ટ 2 hours યુ પીપલ આર સિટિંગ હિયર એન્ડ યુ આર કીપિંગ યોર હેન્ડ્સ ઓન ટુ ક્લેપ, બટ ધ મેક્સિમમ ક્લેપ વિચ શુડ કમ આઉટ શુડ બી ફોર ધ ચિલ્ડ્રન. તમારી ક્લેપ દર વખતે બાળકો માટે એટલી આવી જોઈએ, પણ મને લાગે છે આજે થોડી ઓછી આવી. નાના બાળકોને ખાલી જે ઓલા જુનિયર સિનિયર કેજીના બાળકો જ્યારે ગીત ગાવા માટે આવ્યા અને એમણે જ્યારે મતકર માયાકો અહંકાર ગીત ગાયું ત્યારે મારા રોમ ઉઠી ગયા હતા, પણ તમારા કદાચ રોમ ઉઠ્યા નહીં હોય. એવરીબડી પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર, જે 4 વર્ષનું બાળક આખી ભાષા તોતડી બોલતું હોય ને અહીંયા ગીત ગાતું હતું. પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર એવરીબડી હિયર. સો ક્લેપ્સ ટુ ઓલ ધ ચિલ્ડ્રન, ટુ ઓલ ધ પેરેન્ટ્સ, ટુ ઓલ ધ સેન્ટ્સ, ટુ ઓલ ધ ડિપાર્ટમેન્ટ્સ, ટુ ઓલ ધ સપોર્ટર્સ. યુ હેવ યોર રિઝલ્ટ ઓન 6th, યુ વિલ બી સ્ટાર્ટિંગ યોર વેકેશન્સ ફ્રોમ 7th. આ છેલ્લી વાત કહીને હું વાત પૂરી કરીશ, દેટ યોર નેક્સ્ટ યર વુડ બી બિગિનિંગ ફ્રોમ 12th June. 12 જૂનથી તમારું વેકેશન ખુલશે. ઓલરેડી દેર ઇઝ અ મેસેજ ટુ યુ ઇન યોર ગ્રુપ વોટ્સએપ, બટ બી રેડી બિફોર ધીસ. આ છેલ્લી વાત મારી તમને એ છે, મને ઘણા એવું કીધું કે સર સ્કૂલ તો 15 એપ્રિલે આ સ્કૂલમાં રજા પડી ગઈ, તમે કેમ ચાલુ રાખી? ઘણા એવું કીધું કે સાહેબ ઘણી સ્કૂલમાં તો આ તારીખે રજા પડી ગઈ, ઘણી સ્કૂલમાં તો આ તારીખે રજા પડી ગઈ, તમે કેમ ચાલુ રાખી? લગભગ આ વાત મને 15 થી 20 વાલીએ અને બીજા સપોર્ટર્સને બાકીના વેલ વિશર્સમાંથી બી લગભગ આઈ હેવ રિસીવડ ઓલમોસ્ટ 20-25 ફોન કોલ્સ. મિત્રો, આપમાંથી જેટલા લોકો બેંકમાં કામ કરતા હશો ને એને ખબર હશે, બેંકમાં 5 દિવસની દિવાળી સિવાયની રજા નથી હોતી. જો આપ લેબર હોય, જો આપ મજૂર હોય, તો મજૂરમાં અઠવાડિયાના 1 દિવસ સિવાયની રજા નથી હોતી. આપ કોઈ બી ફિલ્ડમાં હોય, એની ફિલ્ડ ઇન ધ વર્લ્ડ, યુ ડોન્ટ ગેટ વેકેશન્સ. વેકેશન્સ ફક્ત ને ફક્ત ને ફક્ત બાળકોને મળે છે, બીજાને નથી મળતા. પણ બાળકોને શીખવાનું છે કે વેકેશન્સ ખાલી બાળપણમાં મળે છે, આગળ જતા નથી મળવાના. યસ ઓર નો?
પેરેન્ટ્સ યસ ઓર નો યસ એન્ડ ધેટ્સ ધ રીઝન કે આપણે સ્કૂલ ખેંચી જેથી કરીને બાળકો પાસે મેક્સિમમ કાઉન્ટ કરાવી શકીએ. અમારા ટીચર્સ હમણાં બે દિવસ પહેલાં કેવા આવ્યા હતા કે સર આપણે ટીચર્સ માટે 1 જૂનથી ખુલી જાય છે, ટ્રેનિંગ શરૂ થઈ જાય છે, તો સર 1 તારીખની બદલે અમે આ 6 તારીખ સુધી ખેંચ્યું છે તો 3-4 તારીખ સુધી રાખો ને. તો વી હેવ એક્સેપ્ટેડ ધ રિક્વેસ્ટ, બટ રિક્વેસ્ટ અમે એવી રીતે એક્સેપ્ટ કરી છે કે ભાઈ 1 તારીખથી જ શરૂ કરશું, પણ જે સાંજ સુધીનો ટાઈમ હતો એની બદલે 1.5 વાગ્યા સુધીનો ટાઈમ રહેશે. બટ ધીસ ઇઝ ટુ ઇન્ફોર્મ યુ વેન ઓન 14th ઓગસ્ટ નાઇટ રાતના 12 વાગે વેન ધ વર્લ્ડ સ્લેપ્ટ ઇન્ડિયા ગોટ અવેક, જ્યારે દુનિયા સુધી ત્યારે 12 વાગે સિગ્નેચર થયા અને ભારત જાગ્યું. સો મહેનતનો કોઈ ઉકેલ ક્યાંય નથી, એ આપણે બધાએ શીખવાનું છે અને બાળકોને આવી દરેક એક્ટિવિટીમાં ઓલવેઝ પાર્ટિસિપેટ કરાવવાનું છે. થેન્ક યુ સો મચ ફોર યોર લવ, સપોર્ટ એન્ડ ડેડિકેશન યુ શોન ટુ ધ સ્કૂલ. પુટ યુ હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર ધીસ વન્ડરફુલ પરફોર્મન્સ. થેન્ક યુ. જય સ્વામિનારાયણ. થેન્ક યુ સર ફોર ધ વાઇઝ વર્ડ્સ ઓફ વિઝડમ ગિવિંગ અસ અ રિયાલિટી ચેક. નાવ આઈ વુડ લાઈક ટુ કોલ અવર સ્ટુડન્ટ્સ ફોર નેક્સ્ટ પરફોર્મન્સ. ધેટ્સ ટીમ ટીમ કરતે ચાલ ભાઈ. ધ સ્ટાર્સ શાઇન બ્રાઇટ ટ્વિંકલિંગ ડાર્ક ઓફ નાઇટ વેન લાઈફ સીમ્સ અ લિટલ ડીમ લુક અપ એન્ડ ફાઇન્ડ અ લાઇટ વિધિન. સો લેટ્સ કોલ અવર સ્ટાર્સ ટુ શાઇન એન્ડ રેડિએટ ધ સ્ટેજ. ડિયર પેરેન્ટ્સ, લેટ્સ ગીવ અ બિગ રાઉન્ડ ઓફ એપ્લોઝ for our charming junior crazy students who are going to perform a dance on a beautiful song Phir Se Chamke Tim Tim Tare. As we all know, children are like stars and they will never fail to shine, and we are sure they will shine bright on the stage. So let's give them a big round of applause for them. Yes. Ha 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 ha
वंडरफुल। डियर पेरेंट्स, आज जैसे आप सभी ने ये फंक्शन देखा, वैसे ही कल हमारा बड़े बच्चों का स्टैंडर्ड 3rd से लेकर 10th तक जो हमारे बड़े बच्चे हैं उनका परफॉर्मेंस है। उसमें भी शिवाजी, महाराणा प्रताप, हनुमान जी, कृष्ण लीला, ऐसे अनेक बड़े से बड़े परफॉर्मेंस है। आप हमारा परिवार है तो कल के फंक्शन के लिए भी आपको आमंत्रित करते हैं। मूविंग टू नेक्स्ट परफॉर्मेंस। Now we have reached to the end of our function. This performance is specially dedicated to all the parents who have seen their life in the pre-mobile advent era. This performance is like walk through memory lane. Do you remember playing cricket in the streets, breaking windows of neighborhood, playing pillow fight, pen fight, sat on a piles of chairs like it was your own throne, jumping on a street and trying to touch each and every tree? Yes, our keys are going to take us to our bachpan once again. What a mesmerizing performance by our talented dancers performing on Chhir Se Chamke Tim Tim Tare. It is true that children are like stars and they bright just like the stars. But the way these young ones confidently performed on the stage shows how they are already shining and spreading their light at this age. This dance is called Jab Bacche The and it is a tribute to all our carefree moments we enjoyed in our childhood. Let's allow ourselves to remember all the memories we made and let's remember our biggest worries or were missing a recess or finishing homework on time. So please welcome our friends as they take us on a journey down the memory lane. So presenting you Jab Bacche The. थोड़ी मनमानी, थोड़ी खींचातानी, थोड़ा शोर, थोड़ा शोर, थोड़ा रंग, थोड़ी उमंग। जब बच्चे थे थोड़ी कच्चे थे, थोड़े कच्चे थे पर अच्छे थे। जब बच्चे थे थोड़े कच्चे थे, थोड़े कच्चे थे पर अच्छे थे। चल जिए भूल के Life is still beautiful. Life is still beautiful. कभी big time मस्ती, कभी comic तकला बदली, कभी धूम धड़ाका, कभी आँख में चोली, कभी फटी पैंट, कभी खुला पट्टन, कभी किसी की धुनाई बन के बैठा। जब बच्चे थे थोड़े कच्चे थे, थोड़े कच्चे थे पर अच्छे थे। जब बच्चे थे थोड़े कच्चे थे, थोड़े कच्चे थे पर अच्छे थे। चल जिए भूल के सारे रूल। लाइफ इज स्टिल ब्यूटिफुल, life is still beautiful. कभी धूप से यारी, कभी बारिश की छपाक, कभी पेड़ पे चढ़ना, कभी गिरना धपाक, कभी चादर का टेंट, कभी पिलो का पहाड़, कभी तोड़ना आम, कभी पड़ोसी का कांच। जब बच्चे थे थोड़े कच्चे थे, थोड़े कच्चे थे पर अच्छे थे। जब बच्चे थे थोड़े कच्चे थे, थोड़े कच्चे थे पर अच्छे थे। चल जिए भूल के सारे रूल।
life is still beautiful. Life is still beautiful. Yes, life is still beautiful. What a tremendous performance. Parents, have a shower of claps for our little ones. You could see the behind the scenes of our performance and practice. Those were our moments when our kids were performing, practicing for this grand annual function. I would like to thank each and everyone who have been present here. You all have been a lovely audience. I would like to thank our saints, our teachers, staff, parents. हमारे इस कार्यक्रम को अति दिव्य बनाने के लिए और मेमोरेबल बनाने के लिए आप सभी प्रेक्षक, हमारे सभी गेस्ट, सभी स्वामी जी और हमारे टीचर्स, सपोर्ट स्टाफ, म्यूजिक स्टाफ एंड ऑल मेंबर्स, एडमिन मेंबर्स आल्सो, थैंक यू वेरी मच. दिस डांस वाज अ नॉस्टैल्जिक पीस दैट टुक अस ऑल बैक टू आवर स्कूल डेज. Thank you, Jai Swaminarayan.